फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं साउंड टेस्ट जेबीएल एक्सट्रीम का और वाटर टेस्ट। जो अब हम देखते हैं इसकी साउंड क्वालिटी। चलिए। अभी ये पूरा 20% वॉल्यूम पे है। देखिए इसका बेस। गल्ला जी में दो सेब होने कश्मीरी अखा वाला केरा ने अंगूर बल्लिए। गल्ला जी में दो सेब होने कश्मीरी अखा वाला केरा ने अंगूर बल्लिए। होना ही अंगूरा नुआ तोड़ के बनाई दारू मट्ठा मट्ठा चढ़े असरूर बल्लिए। सरदानियों दे बिना एक पल भी हुण किवें साला देखने चंदरी फ्रूट वर्गी नी दिल करदा है गल्ला में चंगी मारना। देखने चंदरी फ्रूट वर्गी नी दिल करदा है गल्ला में चंगी मारना। बोल दी दे मुंह दे विचों चाशनी डुले चलिए अब करते हैं इसका वाटर टेस्ट। चलिए इसको लोड कर लेते हैं पानी से। शहर दिया सारे तो सोनी बैचलर कला कला मुंडा कैंडिडेट हो गया। शहर दिया सारे तो सोनी बैचलर कला कला मुंडा कैंडिडेट हो गया। और सबरा दा फल बड़ा मिठा हुंदा है झोली विच पैंदा पैंदा लेट हो गया। रब सुख रखे रब सुख रखे रब सुख रखे रब रब सुख रखे रब सुख रखे सुख दियो माता ने सिरों पानी वाला। देखने चंदरी फ्रूट वर्गी नी देखने चंदरी फ्रूट वर्गी नी तो ये थी हमारी जेबीएल एक्सट्रीम की साउंड टेस्ट और वाटर टेस्ट। प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल and review and share video. Thanks.